हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माई चैनल। आज हम लोग सीखेंगे वस्तुओं की आवाज़ें, साउंड्स ऑफ ऑब्जेक्ट्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है घंटियों का टनटनाना, रिंगिंग ऑफ बेल्स। जूतों का चरमराना, क्रीकिंग ऑफ शूज़। बिगुल का बजना, ब्लोइंग ऑफ बगल्स। सिक्कों का खनखनाना, जिंगलिंग ऑफ कॉइन्स। घड़ियों का टिक टिक करना, टिकिंग ऑफ क्लॉक्स। बादलों का गरजना, थंडरिंग ऑफ क्लाउड्स। थालियों का खड़खड़ाना, रैटलिंग ऑफ डिशेस। आग का चरचराना, क्रैकलिंग ऑफ फायर। बंदूकों का गरजना, बूमिंग ऑफ गन्स। वाष्प का सिसकना, हिसिंग ऑफ स्टीम। दांतों का कटकटाना, चैटरिंग ऑफ टीथ। धाराओं का बुदबुदाना, बबलिंग ऑफ स्ट्रीम्स। रेलगाड़ियों का धड़धड़ाना, रंबलिंग ऑफ ट्रेन्स। पट्टियों का खड़खड़ाना, रैटलिंग ऑफ व्हील्स। कब्जों का चरमराना, क्रिकिंग ऑफ हिंजेस। हाथों का ताली बजाना, क्लैपिंग ऑफ हैंड्स। खुरों का खड़खड़ाना, क्लैटरिंग ऑफ हूफ्स। पत्तियों का सरसराना, रस्टलिंग ऑफ लीव्स। वर्षा का पटपटाना, पैटरिंग ऑफ रेन। इंजनों का सीटी बजाना, विशलिंग ऑफ इंजन्स। राइफलों के धमाके की आवाज़, रिपोर्टिंग ऑफ राइफल्स। धातुओं का टनटनाना, रिंगिंग ऑफ मेटल्स। हथियारों का खड़खड़ाना, क्लैटरिंग ऑफ वेपन्स। पंखों का फड़फड़ाना, फ्लैपिंग ऑफ विंग्स। पैरों का पटपटाना, पैटरिंग ऑफ फीट। हवाई जहाज़ों का गरजते हुए उड़ना, जूमिंग ऑफ एरोप्लेन्स। हवाओं का सनसनाना, विशलिंग ऑफ विंड्स। ओके, तो ये थे कुछ साउंड्स ऑफ ऑब्जेक्ट्स। नेक्स्ट क्लास में हम लोग कुछ नया सीखेंगे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। थैंक यू।